कर दिया हुआ है। ये आपके सामने मशीन चलने लग पड़ी है। पहला जो है वो एकड़ साथ साथ जनाब ये जगह सारी साइडें जितनी भी हैं अपनी हैं ये, और ये खाला भी, ये भी, और ये साथ साथ लिंक खाले जो बनाए हुए हैं यहाँ पे। सारी फसल इस जगह पे जितनी भी है इस इलाके में, ये ट्यूबवेल अपना लगा हुआ है ये इस जगह पे। इससे सारा पानी का बोर मतलब बिजली के साथ चला रहे हैं फ़िलहाल। ये दूसरा एकड़ है, उसमें लगाई हुई है मशीन। मशीनों ने काम संभाल लिया हुआ जी इंसानों का अल्हम्दुलिल्लाह। जो दिनों का काम था वो घंटों के अंदर हो जाता है, इसलिए मुका के काम को परे मारा है अब फटाफट। 2-2.5 एकड़ जो है ना ये वाली यहाँ की पकी हुई थी, ये ज़्यादा कटवा दी है, कटी कर रहे हैं। ये देख 1.5 एकड़ जो है वो, उसके बाद ये सारी अब एक जगह पे पल्ले डाल दिए, इसमें जब मतलब निकाल के रखने लगे, फिर अगली जगह के लिए अगली जगह बनाएंगे और वहाँ पे। ये दिन रात की मेहनत